हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे किड्स ने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में मैं क्लास 3 साइंस के चैप्टर 3 बर्ड्स एंड देयर फूड में हम लोग एक्सरसाइज में क्वेश्चन के आंसर जानेंगे। हमने इसके पिछले वीडियो में इस चैप्टर में फीट एंड क्लॉज में सारे पढ़ के हमने इस चैप्टर को कंप्लीट कर लिए थे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर ए, इट हैज़ अ स्ट्रॉन्ग एंड शार्प कर्व्ड बीक। तो आंसर हो जाएगा ईगल, ऑप्शन नंबर सी। सेकेंड, इट हैज़ ए लॉन्ग एंड सिलिंड्रिकल बीक, सनबर्ड्स, ऑप्शन नंबर बी। थर्ड, इट हैज़ ए ब्रॉड एंड शॉर्ट नेक, डक, ऑप्शन नंबर सी। फोर्थ, द टोज ऑफ दिस बर्ड हेल्प इट टू होल्ड ऑन टू द ब्रांचेस, क्रो। Fifth, the claws of this bird catch firmly small animals, eagles, option number A. Question B, fill in the blanks के फर्स्ट है a bird has feather all over its body, तो आंसर हो जाएगा feathers. Second, the blanks also eat green chilies, parrot. Third, hopi and sunbirds have a long and cylindrical beak, आंसर हो जाएगा sunbird. Fourth, a blanks has a broad and flat beak, आंसर हो जाएगा duck. Fifth, woodpecker is a climbing birds. क्वेश्चन सी, मैच द फॉलोइंग के फर्स्ट में है डाउन फीदर, डाउन फीदर का हो जाएगा अ स्मॉल सॉफ्ट एंड फ्लफी. सेकेंड, फ्लाइट फीदर्स हो जाएगा लॉन्ग एंड फ्लाइट. थर्ड, अप स्ट्रोक, तो हमारा आंसर होगा फर्स्ट अप बर्ड एंड बैकवर्ड. फोर्थ, डाउन स्ट्रोक, डाउन बर्ड एंड फॉरवर्ड. अब आते क्वेश्चन नंबर डी में. आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चन के फर्स्ट में हमारा है व्हाट आर टैलोन्स, तो आंसर हो जाएगा फ्लेश ईटिंग बर्ड्स लाइक ईगल्स, हॉक्स, वल्चर्स एंड काइट हैव ए स्ट्रॉन्ग एंड शार्प क्लाउज कॉल्ड ए टैलोन्स. Third, what are perching birds? Perching birds like crow, manna, and sparrow have 3 toes in a front and 1 at a back. Fourth, what are climbing birds? Birds like parrot and woodpecker are climbing birds. Fifth, who has a broad and flat beaks? Duck has a broad and flat beaks. How are birds able to fly? Birds often thrust by using their strong muscles and flapping their wings. अब आते क्वेश्चन नंबर ई में. क्वेश्चन नंबर ई में राइट 2 वर्ड्स ऑफ ईच. फर्स्ट में है प्रीचाइनिंग वर्ड्स का, तो लिखेंगे क्रो एंड स्पैरो. सेकेंड, स्क्रैचिंग वर्ड्स hen एंड कॉक. थर्ड, स्विमिंग बर्ड्स डग एंड शैम. तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही. अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर 4 फीडिंग हैबिट ऑफ एनिमल के बारे में जब पढ़ेंगे. तब तक आप पढ़ाएगा टॉपिक्स में पेरेंट्स की मदद से ये सेल्फ स्टडी कीजिए और समझना. तो वीडियो को फिर से देखें. चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए. थैंक यू फॉर वॉचिंग माई किड्स चैनल.